अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जी हमारे पास एक 17 इंच का टीवी है जी। इसमें फ़ॉल्ट ये कि जब हमने इसको पावर दी उस वक्त इसकी ये सिर्फ रेड लाइट ऑन है, लेकिन इसके टच वगैरह प्रेस करने पर ये अब हमारा सेट ऑन नहीं हो रहा। ठीक है जी, मेरा नाम मोहम्मद अल्ताफ़ और मेरे चैनल का नाम है अल्ताफ़ इलेक्ट्रॉनिक्स। सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन को दबा दें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा। मैं अब इसको ओपन करने लगा, उसके बाद चेक करते हैं इसमें क्या फॉल्ट है जिसकी वजह से ये ऐसी हरकत कर रहा है। ये अब आप देख सकते हैं मैंने टीवी को ओपन कर लिया है जी। ठीक है जी, अब मैं इसको सबसे पहले इसको पावर दे के चेक करता हूँ क्या हमारे इसमें क्या फॉल्ट है जिसकी वजह से ये सिर्फ रेड लाइट तो दे रहा है लेकिन अब हमारा सेट आगे नहीं ऑन हो रहा। ठीक है, मैं इसके ये सभी ग्रिप उतार कर इसको अलहदा वायर लगा कर चेक करता हूँ। अब हमने ये करना है कि सबसे पहले इसके सप्लाई का वोल्ट चेक करना है, किट के सभी वोल्ट चेक करना है क्या अब हमारा ये कौन से वोल्ट बंद है जिसकी वजह से ये अब हमारा सेट ऑन नहीं हो रहा। ठीक है, ये 119 वोल्ट आ रहे हैं, ठीक हो रहा है। ये इसके 29 वोल्ट ऑडियो के वर्टिकल के लिए आ रहे हैं, ये भी ठीक है। ये इसके आगे 12 वोल्ट आ रहे हैं रेगुलेटर के लिए, ये इसके ऑडियो के लिए आ रहे हैं, ये इसके वोल्ट ठीक है। इसके आगे आ जाते हैं इसके हमारे जो हमने 5 वोल्ट और 9 वोल्ट चेक करने होते हैं। ये इसके 9.7 वोल्ट ये भी ठीक है, ये इसके 5 वोल्ट ये भी ठीक है। इसके बाद आ जाता है अब हमारे पास ये इसका छोटा चॉपर, क्या ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। अब हमने इसके वोल्ट ये चेक करने हैं, इसके जो ये छोटे चॉपर पर आते हैं। ठीक है, ये भी इसके ठीक आ रहे हैं क्योंकि ये वर्क पे है, काम कर रहा है, इसलिए इसके ये वोल्ट काम है। ये अगर ये काम ना कर रहा होता तो उस वक्त ये हमारे जो वर्टिकल के ये 29 वोल्ट आ रहे हैं ये आने थे। ठीक है, ये भी सेट ऑन हो चुका है इस जगह से भी। इसके बाद आ जाते हैं हमारे ये 180 वोल्ट, क्या ये अब हमारा हीटर वगैरह या फ्लाई बैक भी काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। उसके लिए ये इसके 180 वोल्ट भी आ रहे हैं। ठीक है जी, ये भी इसका काम कर रहा है। और इसके बाद इसका हीटर भी चल रहा है, ये आप देख सकते हैं। ठीक है जी, इसके बावजूद आगे से इसकी लाइट नहीं आ रही। अब हमने यही काम करना है कि इसके ये वाले जो स्क्रीन वोल्ट का ये फ्लाई बैक के ऊपर भी आ रहे हैं, इसको ऑफ करना है। ठीक है जी, इसके ऑफ करने से हमें ये मालूम हुआ है कि इसकी जो वर्टिकल है आईसी है वो डेड हो चुका है। ये ऐसे करने पर भी, ऊपर हाथ लगाने पर भी ये हल्की सी पल्स दे रहा है लेकिन सेट अब हमारा ऑन नहीं हो रहा। मैं आपको फ्रंट से भी दिखाता हूँ। ये सिर्फ इसके स्क्रीन वोल्ट बढ़ाने से ये हमें मालूम हुआ है कि आप फ्रंट से हमारी स्क्रीन पर ये वर्टिकल जो लाइन है वो शो हो रही है, वो मैं अब आपको दिखाता हूँ। ये अब आप देख सकते हैं इसकी ये लाइन आ चुकी है। ठीक है जी, लेकिन इसके लाइन के ऊपर मैं जब इसके ऊपर हाथ लगाऊंगा उस वक्त ये हल्की सी जैसे थ्रिलिंग करेगी, ये आप देख लें। ठीक है, ये काम कर रही है। ये भी अब मैंने आपको चेक कराया कि इसके ऊपर ऐसे पल्स देने पर आगे से हमारा ये आईसी काम कर रहा है। इससे हमें ये तो मालूम हो जाता है कि हमारा ये जो आईसी है ये वर्किंग पे है। ठीक है जी, अब ये हमारा इसके बाद लाइन तो आ रही है लेकिन अब हमारा ये फॉल्ट कहाँ पे आ रहा है। ठीक है, अब हमने ये ट्रेस करना कि ये फॉल्ट हमारा क्या, क्योंकि इसके वोल्ट तो सभी आ रहे हैं, ऐसे लग रहा है जैसे हमारा सेट तो मुकम्मल तौर पर ऑन है लेकिन इसके बावजूद इसकी जो लाइन आ रही है, लेकिन अब ये इसका सिस्टम नहीं काम कर रहा। वो कैसे आपको बताऊं, वो कैसे नहीं काम कर रहा, हमें ये कैसे मालूम हुआ। वो इसलिए कि इसके ये जो इसके ऊपर गनों के वोल्ट आते हैं ये वाले, ये जो हमारा 9 वोल्ट के लिए ये अब हम चेक करते हैं 10 वोल्ट आ रहा है ना, इस जगह इसके ऊपर जो जैक है इसके ऊपर वाले पिनों पर जो इसके गन्नों के वोल्ट आने हैं, ये जो इसके तीनों गन्नों के वोल्ट आते हैं ड्राइवें के ड्राइव। ठीक है जी,
वो इसके नहीं आ रहे। ये आप ठीक है, तीनों नहीं आ रहे। इसका मकसद ये है कि इसका ये जो हमारा आईसी इसका यक्सा लगा हुआ है 76931, इसमें फॉल्ट ये है कि इसका सिस्टम हिस्सा नहीं काम कर रहा। जंगल हिस्सा तो इसका काम कर रहा है, इसलिए इसकी ये फ्रंट से लाइन भी आ चुकी है। जंगल हिस्सा इसका ऑन हो रहा है, लेकिन इसका सिस्टम हिस्सा नहीं काम कर रहा। ठीक है जी, सिस्टम क्या नहीं काम कर रहा, वो इसलिए इसके ये इसमें एक्स्ट्रा लगाया जाता है, ये एक्सटेल होता है। ठीक है जी, उसके बाद इसके ऊपर ये 2 PF होते हैं, एक इधर और एक इधर। ठीक है जी, ये ग्राउंड में लगाया गया, एक इस जगह से एक और एक इस जगह से। ठीक है, ये इसके सेंटर में ये एक्सटेल है। अगर ये ना वर्क करे तो उस वक्त भी हमारा सेट नहीं ऑन होता। ठीक है जी, अब ये इसके सिस्टम हिस्सा नहीं काम कर रहा, जंगल हिस्सा इसका काम कर रहा है। ठीक है जी, अब मैं इसका ये भी रिप्लेस करके चेक करता हूँ और इसको दोबारा सोल्ड भी करता हूँ और इसको अच्छी तरह से वॉश भी करता हूँ। क्या इसमें वॉश वगैरह करने से कोई फॉल्ट है, ये इसके ये रिप्लेस करने से फॉल्ट है, दूर होता है, कौन से फॉल्ट दूर होता है, मैं आपको वो इसके बाद चेक कराता हूँ, बताता हूँ। इसमें ये है कि इसका जो ये वाला EEPROM है ये भी काम नहीं कर रहा, और इसलिए ये इसके 5 वोल्ट इसको मेन मिल रहे हैं। ठीक है जी, लेकिन इसके ऊपर ये इसके ऊपर भी इसके वोल्ट होने थे, वो दोनों नहीं है। ठीक है जी, अब मैं इसका सबसे पहले तो इसका ये वाला EEPROM चेंज करने लगा हूँ, उसके बाद आगे चेक करता हूँ कि आगे इसमें क्या फॉल्ट है। मैं इसका शोल्डर ओपन कर लिया जी किट से। ठीक है, ये अब मैं इसका आइस बाहर निकलने लगा हूँ, तो उसके बाद मैं इसका और आइस लगा कर चेक करता हूँ, क्योंकि आइस को मैंने सोल्ड भी किया है। इसके जो पॉइंट नरम थे, शोल्डर छोड़ा हुआ था, वो भी अब लग चुके हैं। इसके बावजूद इसका सेट नहीं ऑन हो रहा। इसके इस जगह पर तो वोल्ट आ रहे थे 5, लेकिन इस जगह पर भी वोल्ट होने थे, वो अब नहीं आ रहे। अब चेक करता हूँ क्या इसके ये जो मैंने इसका EEPROM निकाला उसके बाद इसके ऊपर वोल्ट आते हैं कि फिर भी नहीं आते, क्या यही इसका EEPROM शॉर्ट है या इसमें और कोई फॉल्ट है। ये इसका मैंने EEPROM लगा दिया, लेकिन इसके बावजूद भी इसका ये फॉल्ट दूर नहीं हुआ। ठीक है जी, अब मैं इसका ये वाला आईसी चेंज करने लगा 76931। ठीक है जी, क्योंकि इसमें ये हर चीज़ मैंने चेक की, इसमें कोई चीज़ और नहीं काम कर, फॉल्ट नज़र आ रहा है इसमें। ठीक है जी, अब मैं इसका ये आईसी चेंज करने लगा हूँ, वो इसलिए कि इसके ये गनों पर वोल्ट आने हैं, तो तब ये हमारा सिस्टम वगैरह ये इसका आगे सारा काम इसने करना है। ठीक है जी, जब तक ये वोल्ट ना आए तब तक ये हमारा उस वक्त तक ये अब हमारा ये सिस्टम मुकम्मल वर्क नहीं कर रहा। ठीक है जी, क्योंकि जंगल तो इसका ऑन हो रहा है, जंगल ऑन होने की निशानी तो ये है कि फ्रंट स्क्रीन भी शो हो रही है, लाइन दे रहा है। ठीक है जी, लेकिन आगे इसके सिस्टम ने टोटल इसको ऑपरेट करना होता है, इसका सिस्टम हिस्सा नहीं काम कर रहा। ठीक है जी, इसलिए मैं इसका ये वाला 76931 चेंज करने लगा हूँ। मैं आपको दिखाता हूँ दूसरी तरफ से भी। ये इस आईसी का नंबर है जी, जो मैं इसका चेंज करने लगा हूँ, LA 5AP4। ठीक है जी, 5AP4 की जगह पे अब हम AM3 भी लगा सकते हैं। ठीक है जी, ये इसके फ्रंट के डिस्प्ले का ये फ़र्क पड़ता है इसमें, ये इसके जो कोड है और इसका कोई फ़र्क नहीं इसमें। ये इसमें मैं अब और आइस लगाने लगा हूँ, उसके बाद आपको चेक कराता हूँ या क्या ये हमारे इस आइस लगाने पर ये फॉल्ट दूर होता है कि नहीं होता। ये अब मैंने इसमें आईसी ओपन कर लिया जी। ठीक है जी, ये निकाल लिया। ठीक है, अब इसमें मैं और आईसी लगाने लगा हूँ। ये जो मैंने इसमें से निकाला है वो ये वाला आईसी, ये इसका कोड है जी 5AP4। ठीक है जी, जो इसमें मैंने अब लगाया उसका कोड है जी 5AM3। ठीक है, बाकी LA 76931 ये भी है वो भी है, बाकी सेम है, लेकिन इससे ये फ़र्क होगा, इसके जो हम डिस्प्ले फ्रंट से देखते हैं लिखाई, उसमें फ़र्क आ जाएगा। ठीक है जी, कलर वगैरह का। अब मैं इसको सोल्ड करने लगा हूँ दूसरी तरफ से। ये इसकी जगह पे मैंने आईसी अब लगाया है। इसका लगाते वक्त एक बात का ख्याल करना कि ये आपने उल्टा ना लगा दे नेगेटिव पर। इसका कट वाला साइरा आप देख सकते हैं ना, ये देख कर लगाएं। ये अब मैं इसको सोल्डिंग करने लगा हूँ, उसके
उसके बाद चेक कराता हूँ आपको। अब मैंने इसका आईसी लगा दिया और अब हमारा टीवी भी ऑन हो चुका है, लेकिन मैं अब आपको इसके वोल्ट चेक करा दूँ दोबारा, ठीक है। जो इसके ये गनों के वोल्ट नहीं आ रहे थे वो अब देख लें, 1.8 वोल्ट आ रहा है इस पर ब्लू, ये है रेड पर, ठीक है। आगे ग्रीन पर आ रहा है 1.8, ये इसकी ब्लू, तो स्क्रीन ब्लू है इसलिए ये इसके 3.5 वोल्ट है। अब ये इसके जो मेमोरी आईसी पर ये 5 वोल्ट आ रहे हैं, ये आगे देख लें ये भी आ रहे हैं इसके डेटा वोल्ट, जो पहले इसके बंद थे, ठीक है, क्योंकि पहले इसका सिस्टम हिस्सा नहीं काम कर रहा था इसलिए इसके ये टोटल हिस्सा बंद था। अब इसका सिस्टम भी काम कर रहा है, जंगल भी काम कर रहा है। अब हमारा टीवी मुकम्मल तौर पर ठीक हो चुका है, ठीक है। जो इसका ये वाला मैं मेमोरी आईसी चेंज किया था उसका फॉल्ट नहीं है, ठीक है जी। अब मैं वो दोबारा लगाने लगा हूँ, आपको दिखा भी देता हूँ, ये आप देख लें, ठीक है। अब मैं इस पर ये वापस आइस लगाने लगा जो पहले मैंने निकाला था, ठीक है, क्योंकि इसका फॉल्ट नहीं है। इसका लगाने का ये फ़ायदा होगा, टोटल इसकी सेटिंग जो पहले वाली है वही आ जाएगी, वर्टिकल साइज़ वगैरह की जो सेटिंग है ना वो इसकी पहली वाली ही आ जाएगी। इसकी हमें कोई छेड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए ये इसका मैं वापस लगाने लगा हूँ। ये अब आप देख सकते हैं अब हमारा टीवी मुकम्मल तौर पर ठीक हो चुका है जी, आवाज़ भी आ रही है और वीडियो भी आ रही है। इसमें फॉल्ट ये इसके आईसी का ही था 76931, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा जी। अल्लाह हाफिज़।